The first question over here. If there's nobody else giving you a mic, I am. Thank you, Anuj. Hi, Kareena. This is Sana from Indian Express. While you've had some really great dance numbers in your career, can you just tell us one dance that was really challenging for you and one that where you enjoyed the most? For me, actually, dance has always been about, you know, it's like an expression of energy, of having fun. When you love it and you're enjoying it, I think that's what it's called, dance, rather than, you know, perfecting your moves. The right amount of energy, the right amount of expression is so important. And especially in my career, my songs, I've been lucky enough to enjoy all my songs. Whether it was Yesh Khai from, you know, Jab Bhi Met, or Moja Hi Moja, which Bosco and me have done together, or whether it was Chhamak Chalo. I mean, right through, I think it's always been more about the energy, the positivity, and just having fun with, you know, the word called dance. Yeah, this is Dharani from Teri Chakkar This Side. Kareena, I wanted to know that how much have you binge-watched reality shows, especially dance reality shows, and which has been your favorite? And secondly, how much you guys are going to miss Master Judge Mithunda? Well, of course, we would definitely miss him. Never know, we might just have him back for an episode, let's see. But I think that Dance India Dance has been, like I said, a platform for the mango people, for the Aam Janta. I've watched it on and off. I think it's been one of the initial dance shows, you know, it's been one of the first. I loved my episode when I went with Mithunda, because I've always been such a huge fan of his, that actually, if I may say so without, it's not just because I'm judging Dance India Dance, and without offending anyone, but actually Dance India Dance is probably the only reality dance show that me and Saif both have actually seen. And now will probably be the only show that we will watch. Thank you so much. The next question. Hi, Kareena. Faizan this side from News Helpline. Kareena, my question is from you. The way you have said that in 5 years, there are many such shows that you offered. आप जज भी कर रहे हैं तो कितना मुश्किल है कितना टफ आपके लिए होने वाला है ये मतलब किन ऐसी कौन सी चीजें हैं जिन पे आप फोकस करने वाली हैं और किन बेसिस पे आप जज करने वाले हैं ऑफ कोर्स जैसे मैंने कहा कि बहुत ही नर्वस हूं बिकॉज़ पहले कभी किसी शो जज नहीं किया इतना बड़ा शो इस प्लेटफार्म पे एट दिस लेवल आल्सो एंड ऑनेस्टली कल हम लोग ने परफॉर्मेंसेस देखे एंड इट इज रियली गोइंग टू बी अ टफ कॉल आई एम एक्चुअली क्वाइट एक्साइटेड एज वेल एज नर्वस आई एम हैप्पी दैट यू नो वी हैव Bosco and Raaftar also. I think we three's USP is very different. Like Bosco is going to be focusing more on the technicalities of the dance. Raaftar is also a master of dance who knows so many different forms. So he'll be giving his take on that. Whereas I think mera focus sirf, you know, performance pe, expression pe hone wala hai. Because jaise maine kaha ke, my USP has always been about the energy, about the expression. It's dance is not just about you know, ke chalo moves kar liye, but face ka expression bhi perform karna, wo bhi bahut important hai. And whenever you watch someone dance, hum unke pairon pe nahin, unke face pe dekhte hain. To wo dance face pe nazar aana chahiye, wo hi mera focus hone wala hai. Wow. Hi, Raaftar. Namaste. Namaste. This is journalist Pooja. Main aapse poochna chahungi, aap music aur dance se jude huye hai. Haan ji. तो इस बार आप कंटेस्टेंट में क्या देखेंगे किस तरह से उनको आप सिलेक्ट करना चाहोगे खासकर आपके साथ जब करीना जैसी हो तो हमारी रिस्पांसिबिलिटी और बढ़ जाती है क्योंकि क्योंकि मैं डांस और म्यूजिक दोनों से रिलेटेड हूं तो टेम्पो बीपीएम परफॉर्मेंस ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो मेरे साथ चलती है क्योंकि मैं स्टेज परफॉर्मर हूँ मैं शोज करता हूँ मैं ऐसे लोगों के पास परफॉर्म करता हूं जाके जिन्होंने मुझको पहले कभी लाइव परफॉर्म करते हुए नहीं देखा तो हर टाइम एक नया ऑडियंस हर टाइम एक नया क्राउड और हर टाइम उस क्राउड के हिसाब से हम अपने आप को प्रेजेंट करते हैं यही झलक मैं इनमें देखना चाहता हूं कि आपको स्टेज का डर नहीं होना चाहिए आपके अंदर एक वो जुनून होनी चाहिए कि ये एक शुरुआत है ये एक बड़ा मंच है जो आपको और ऊपर लेके जाएगा उसके साथ आप क्या करते हो ये आपके हाथ में है और वो आपके रवैये से हमको पता लग जाता है कि आपकी दिशा किस और है तो बस उसी चीज का इंतजार है शो पे हाय करीना
पूजा सामंत हियर. मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि आजकल इवन बॉलीवुड डांसेस में दे आर मोर लाइक एक्रोबैटिक, तो डू यू थिंक कि देर लेस ऑफ फेशियल एक्सप्रेशंस एंड मोर ऑफ एक्रोबैटिक? व्हाट इज़ योर टेक ऑन दैट? वेल, हमारे शो पे ऐसे नहीं होने वाला है बिकॉज वी आर टैपिंग, जैसे मैंने कहा कि कल हम लोग ने परफॉर्मेंसेस पहली बार देखा, ओपनिंग सेरेमनी शूट हुई है. वी हैव टैप्ड आई थिंक डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ डांस. कल इनफैक्ट एक क्लासिकल डांस परफॉर्मेंस हुई थी विच गॉट अ स्टैंडिंग ओवेशन फ्रॉम द जजेस, एंड दैट अकॉर्डिंग टू मी वॉज वन ऑफ द बेस्ट एक्ट्स. सो इट्स नॉट जस्ट एक्रोबैटिक्स, ऑफकोर्स वो एक डांस का एक फॉर्म होता है एंड लोगों को देखना बहुत अच्छा लगता है. बट आई थिंक डांस इंडिया डांस इज दैट प्लेटफॉर्म विच इनकरेजेज नॉट जस्ट वन फॉर्म, वेदर इट्स कंटेम्प्रेरी, वेदर इट्स एनिमेशन, वेदर इट्स रोबोटिक्स, वेदर इट्स क्लासिकल, वी आर गोना हैव इट ऑल. Hello, Bosco. That's right. My question, this is going to be a battle of the champions. How difficult is it going to be to judge it? It is going to be very difficult because we've got supreme talent and everybody comes with a style, everybody comes with a body language, everybody comes with an attitude. So it is going to be very difficult. But I think wo ek cheez hum dekhenge ki usko ek starman quality, ek showman quality jo rehne wali, I'm going to check that out. And definitely somebody who strikes will catch my eye. I think when Bosco sir is there, it's going to be difficult actually. Nahi. And your film, of course. Oh, definitely. Definitely will be a part of my film. Hello. Hi. Hello. Hi. Hello. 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 Hi. Raaftar, yo. So I wanted to ask, you know, yo. My bad. Okay, so from being a contestant in DID doubles to you being a judge, you know, how will you describe this journey according to you? See, it's a big move in my life, in my career. I'm walking towards a path that had just begun because always envisioned myself as a dancer. But music was my first love and dance helped me make music because I would save money, go to the studio and everything. So I owe everything to dance, and especially to this stage, because when I used to come on the Dance City Dance double stage 8 years ago, I used to rap back then as well. Like when we had our first group intro, that entire song was a rap song that was composed by me and this guy called Nilesh. So he had made the music, I rapped. So the journey has been, you know, it's parallel. We have been walking together. And ever since then, it has helped me perform on stage as well. Like when I go on stage, it's not just me rapping or singing my songs. I can perform for them. I can dance. And that comes from the dancing background that I have. And this fear of not being afraid of the camera. Like I'm not afraid of the camera now because I have faced so many cameras, so many lights on this stage that it has made me the man I am today. Hello. Guys, we're going to take two more questions. Sawal, yeah. Dheeraj ji se hai. मैं आरती सक्सेना. सॉरी. या. हाय. मतलब एंकर की भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है. लाइक उनको कॉमेडी भी करनी होती है, डांस भी करना होता है और एंकरिंग भी करनी पड़ती है जी. तो आप किस तरह से मतलब प्रिपेयर कर रहे हैं इसके बारे में? जी, आपने बिल्कुल सही कहा. एंकर एक सूत्रधार होता है शो का एंड मेरे ऊपर काफ़ी जिम्मेदारी है, स्पेशली जब सामने इतने बड़े दिग्गज बैठे हों और स्टेज पर इतना सारा टैलेंट हो. तो यू नो बिल्कुल यू नो कर लिया, वो हो गया. सो यू नो एक कनेक्शन होता है हर किसी के बीच, कंटेस्टेंट से जजेस का कनेक्शन, जजेस का कंटेस्टेंट से, और उस कनेक्शन को मुझे मेंटेन करना होता है. यू नो जो भावनाएं हैं, जो उनके इमोशंस हैं, वो करेक्ट तरीके से पहुंचानी होती हैं जजेस तक, ताकि जिस तरीके की मेहनत वो कर रहे हैं वो करेक्ट तरीके से पहुंचे. उसके पीछे उनके इमोशंस क्या हैं, उनकी बैकग्राउंड क्या है, कहाँ से आए हैं, सब कुछ. दैट्स माई जॉब. So I think anchor is also very important in these kind of shows and setups. और मेरा सवाल करीना जी से है कि आपके गाने देख देख के, मतलब हम लोग ने थोड़ा बहुत डांस सीखा है जैसे ये मेरा दिल और वो कौन सा है ना सॉन्ग, चम्मक छल्लो. लाइक ये डांस ऐसे है कि कभी भी देखो तो मूड अच्छा हो जाता है. तो और जब आप स्टेज पे डांस देखेंगे फर्स्ट टाइम एज ए जज, तो सब आपको जिमनास्टिक करते हुए नजर आएंगे, जंप करते हुए नजर आएंगे, तो आपका क्या रिएक्शन होगा? और आपने जैसा कि बोला कि आप फेस एक्सप्रेशन को ज़्यादा महत्व देते हैं, तो आप किस तरह से जज करेंगे? आई थिंक जजिंग का अभी राउंड जो है अभी अगले हफ्ते से चालू होने वाला है. और जैसे मैंने कहा कि मैं खुद नर्वस हूँ क्योंकि इतने सारे कंटेस्टेंट्स, इतना सारा टैलेंट, इट्स गोइंग टू बी क्वाइट टफ टू एक्चुअली
give them points to judge them because sabki apni apni khubi hoti hai. So, you know, this journey also is going to be jaise contestants ka journey hone wala hai, वैसे मेरा भी जर्नी होने वाला है उनके साथ साथ. मैं कंटेस्टेंट्स के साथ आगे बढ़ने वाली हूँ क्योंकि आई एम न्यू टू टेलीविजन, आई एम न्यू टू डांस इंडिया डांस. तो फॉर मी आई एम एज नर्वस एज देम. तो एक्चुअली आई एम गोइंग टू बी ऑन देयर साइड. सो आई डोंट नो, उनके हाथ पकड़ कर वो मेरे हाथ पकड़ कर हम आगे डांस इंडिया डांस पे चलने वाले हैं. गाइस वी टेक वन लास्ट क्वेश्चन नाउ हियर. हेलो करीना जी, तीनों जजेस से मेरा क्वेश्चन है. हर्षल फ्रॉम नई दुनिया इंदौर. कि यहाँ इस प्लेटफॉर्म पर हर एज ग्रुप के हर जॉनर के डांसर्स आ रहे हैं, क्लासिकल भी हैं, वेस्टर्न भी, सभी तरह के हैं. ऐसे में जजमेंट करना कितना मुश्किल होगा और किस चीज़ पर आप करेंगे जो कि सबके साथ जेन्युइन रिजल्ट दे पाएँ? मुझे ऐसा लगता है जो ये प्लेटफॉर्म पे परफॉर्मेंस के साथ कोई स्टोरी बोल पाएगा, आई थिंक वो जर्नी हम लोग कंप्लीट जर्नी मानेंगे. बिकॉज एक स्टोरी में सब होता है, डांस होता है, एक्सप्रेशन होता है, बॉडी लैंग्वेज होता है. तो अगर वो कंप्लीट स्टोरी कह पाएगा, आई थिंक दैट्स व्हाट विल फुलफिल आवर जजमेंट. आके पूछ लो. माय क्वेश्चन इज फॉर करीना मैम. इंडिया जाना जाता है अपने कल्चर के लिए जाना जाता है, जो कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ मिला करके एक होता है. सो आपका फेवरेट जोन या फेवरेट पार्ट कौन सा है? और कल्चर की अगर बात करें, डांस फॉर्म की भी अगर बात करें, तो आपका फेवरेट क्या है? अभी तक तो मेरा फेवरेट, इट्स वेरी अर्ली टू आस्क. कल हमने चारों जोन्स के परफॉर्मेंसेस देखे अलग अलग कंटेस्टेंट्स के. जैसे मैंने कहा कि ऑफ कोर्स एज अ पर्सनल चॉइस मुझे क्लासिकल और कंटेम्प्रेरी दोनों अच्छे लगते हैं, बट क्लासिकल डांस में एक्सप्रेशन ज़्यादा होता है. उनकी जो टेक्निकलिटी भी है, उनकी अदाएँ भी है, बहुत अलग है किसी और डांस फॉर्म से. तो माई पर्सनल टेस्ट इज़ मोर टुवर्ड्स क्लासिकल डांस. बट ऑफकोर्स जज होने के नाते वन कैन नॉट हैव एनी सॉर्ट ऑफ प्रेफरेंसेज. आई एम गोइंग टू कीप अ वेरी वेरी ओपन माइंड एंड एन ओपन हार्ट ऑल्सो. ऑन दैट नोट गाइज, आई रिक्वेस्ट द फोटोग्राफर फ्रेंड्स टू प्लीज स्टेप फॉरवर्ड. वी आर गोइंग टू डू अ फोटो ऑप नाउ. एक सेकंड, दो ग्रुप कर लो, हम लोग करते हैं. सो करीना, सबसे पहले तो कांग्रेचुलेशंस, यू नो यू आर डूइंग द डेब्यू ऑन द टेलीविजन विद द जज. तो सबसे पहले जानना चाहेंगे कैसा एक्सपीरियंस है ओवरऑल और कितना एंजॉय कर रही है इस जज की सीट को? वेल, कल ही शुरू हुआ है तो बहुत ही एंजॉय कर रही हूँ एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू बी मेकिंग माय टीवी डेब्यू. आई मीन फिल्मों में तो काफ़ी साल से आई हैव बीन डूइंग डिफरेंट काइंड ऑफ फिल्म्स. फिर रेडियो में भी मैंने शो किया था. अभी रेडियो के बाद जब डांस इंडिया डांस का ऑफर आया तो देन डेफिनेटली आई थॉट दैट व्हाई नॉट ट्राई समथिंग न्यू, बिकॉज एवरीबडी इज़ डूइंग डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स एंड डांस इंडिया डांस एक ऐसा मंच है जो आई फील आई एम वेरी ऑनर्ड टू बी पार्ट ऑफ अ लॉन्ग स्टैंडिंग शो which has been the original dance show for the last 10 years. So I think it's a very big honor for me to be as a judge on this show. Kareena, Karishma ne to bahut jald apne career mein you know television par haath aazma liya tha as a judge. What took you so long to come on TV? Well, jaise maine kaha ki show bhi jo offer hui and the kind of show that I was looking at also had to be one of the biggest shows, and I think Dance India Dance is one of the biggest shows in the country and I couldn't say no. She was always like, you should do what you think is right and you should do and have fun with it. That is the most important. And जैसे मैंने कहा that you know I mean I'm looking forward to the contestants because इतना अलग अलग dance forms को देखने मिलेगा जो कभी you know हम लोग हमेशा TV पे देख रहे हैं, but मुझे live देखने मिलेगा, that is the excitement. उनका सिर्फ stress है कि 12-14 घंटे shoot करने पड़ेंगे. Well, that's fine. Well, it's going to be a weekly, so it's fine. It's once a week, and jaise maine kaha that you know, hard work aur mehnat ke bina kuch nahi hota. So that's why, and I'm ready for that. Thank you, guys. Thank you. Jyoti. Now, guys, silence, please. This one in the front.
this. Come. Okay, start. शायद सारे जितने भी जजेस हैं उनमें सबसे छोटा मैं हूँ, पर मेरे लिए ही ये स्टेज नया नहीं है. मैं यहीं से हूँ और पर इसका पैटर्न बदल चुका है. 360 डिग्री स्टेज, अब सिर्फ आपको सामने फेस नहीं करना, आप कहीं भी देख के परफॉर्म कर सकते हैं. आपकी एक एक गलती दिखेगी क्योंकि 120 कैमराज हैं. 120 कैमराज में आप क्या छुपाओगे? और ये सब के बीच में मेरे को जो एक्सपीरियंस मिलेगा कि मैं इतने बड़े लोगों के साथ बैठ सकूँ, और उस मुझे अपनी भी जर्नी का पता लगता है कि मैंने कुछ किया है. सो इट्स प्रॉब्ली आई थिंक मेरे एज के या मेरे से यंग जो हैं, जो मेरे भाई लोग हैं, दे गेट मोटिवेटेड बाय दैट. ओके, इसी बीच के दौरान मतलब डांसिंग के हिसाब से हमने देखी है जो डांस तो होने वाला है, उसके बीच में आपका भी हम कोई रैप या कोई गाना वाना वो सब तो होता रहेगा. बिल्कुल बिल्कुल. ओके, क्या कुछ डिफरेंस है आपके आप जब टैकल पे तब से लेके अभी तक में, क्या कुछ डिफरेंस आप देख रहे हैं यू नो डांसिंग? देखो, डिफरेंस तो यही है कि उसी टाइम पे ही टैलेंट इतना ऊपर जा रहा था डांसिंग में. आई वॉज ऑलवेज अ गुड टीचर. मैं टीचर अच्छा था पर उस तरीके का परफॉर्मर नहीं था जिस हिसाब से टैलेंट आता है डीआईडी में. तो मुझे पता था कि ये मेरे लिए सेफ जोन नहीं है, क्योंकि अगर मैं यहीं पे कंटिन्यू करूँगा तो बच्चे भी 10-10 साल की, वो जो बच्ची 10 साल की करके गई थी अभी आपके सामने परफॉर्म, उसको शायद खुद भी नहीं पता उसने क्या क्या किया है. पर हम उसका 10% भी ट्राई नहीं कर सकते. द ओनली एक्सपीरियंस वी हैव इज द टाइम एंड द परफॉर्मेंसेज वी हैव डन ऑन स्टेज. तो हमको पता लगता है कि स्पार्क क्या है, वो जुनून क्या है. समटाइम्स इट्स ऑल अबाउट द परफॉर्मेंस, राइट? सी, हमारे यहाँ पे तीन मंत्रा बना रखे हैं कि कोरियोग्राफी एकदम मास्टर होनी चाहिए, मूव्स किलर होने चाहिए और एंटरटेनमेंट का ब्लॉकबस्टर होना चाहिए. जब ये तीनों का पैकेज बनता है तो पिक्चरें भी हिट हो जाती हैं. ये तो बच्चे हैं. कंपटीशन कितना टफ है यू नो सभी कंटेस्टेंट्स के बीच में और साथ ही में जजेस के बीच की जो जुगलबंदी है उसके बारे में क्या कहना चाहिए? ट्यूनिंग बहुत अच्छी है जजेस के बीच में और बिकॉज ऑफ द एज डिफरेंस, बिकॉज ऑफ द एरिया ऑफ एक्सपर्टीज, हर बंदा अलग अलग एरिया से आता है. कोई एक्ट्रेस हैं, बहुत बड़ी एक्ट्रेस हैं, कोई डायरेक्टर हैं जो अब कोरियोग्राफर थे जो डायरेक्टर बनने जा रहे हैं, मैं एक डांसर था जो म्यूजिशियन बन गया. तो हम सब की टिप्पणियाँ अलग होंगी क्योंकि हम सबका नज़रिया अलग है. उसके अलावा जो बच्चे हैं, अब एक की लड़ाई एक ग्रुप से भी है, एक की लड़ाई डुएट से भी है. सो सब फेयर है और हम पूरे ग्रुप को भी एक एंटिटी मानते हैं और एक इंसान को भी एक एंटिटी मानते हैं. सो वो जो बैटल है वो देखने में मज़ा आएगा कि एक इंसान क्या उतना इफेक्ट ला सकता है उस अपने एक्ट में जो पूरा एक ग्रुप लाता है, क्योंकि एक ग्रुप एक दूसरे को फ्लिप कर सकता है और एक बंदे को सिर्फ अपनी जंग खुद लड़नी है. ओके, लास्टली जाते-जाते एक रैप हो जाए आज के इस नाम के. अरे बिल्कुल. अरे निकर और टी शर्ट पहन के आया साइकिल लोन, निकर और टी शर्ट पहन के आया साइकिल लोन, लगा के फोन बता दे सबको बच कर रही हो बागड़ बिल्ली से, चंडीगढ़ से या दिल्ली से, तने चारों खाने चित कर देगी. शुक्रिया. डन हो गया, सबका बूम जा गया. दे दीजिए. बस हो गया, सबका बूम हो गया. लड़ाई मत करो, बूम हो गया सबका. स्टार्ट. नए अंदाज में यार मैं भी अब्जॉर्ब कर रहा हूँ ये बहुत ही लार्जर देन लाइफ सेट एंड 120 कैमराज. एक फैसिनेटिंग सेटअप है जहाँ पर हम देख के कंटेस्टेंट्स को एक नए अंदाज में जज करना चाहेंगे. बिकॉज इट्स अ 360 स्टेज, तो वहाँ पर वो कैसे स्टेज यूटिलाइज करते हैं. सो आई थिंक इट्स अ वेरी इनोवेटिव आइडिया एंड इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग स्पेस जहाँ पर हम इनको जज करके देखेंगे. इसी के साथ में बाकी और भी जूरी मेंबर हैं, करीना है, रफ्तार है और आप हैं, तीनों ही मतलब अलग अलग एक उससे हैं, मतलब एक अपने अपने बीट में सभी परफेक्ट हैं. तो कितना मतलब टफ होने वाला है और मतलब किस तरीके से कितना कॉम्पिटिशन होने वाला है? मुझे ऐसा लगता है एक बिटवीन करीना, रफ्तार एंड मी, तीनों ही डिफरेंट वर्ल्ड्स को बिलोंग, एंटरटेनमेंट ही है बट डिफरेंट वर्ल्ड से है. कोरियोग्राफर हूँ, वो स्टार है एंड रफ्तार इज़ अ परफॉर्मर. तो अच्छा एक amalgamation है, अच्छा एक वाइब है जहाँ हमको सब मिल जाएगा. हमको ईच वन विल हैव देयर ओन ओपिनियन, ईच वन विल हैव अ डिफरेंट वे ऑफ लुकिंग एट थिंग्स.
मिस काफ़ी किया बट आई थिंक जो स्पेस में मैं हूँ अब कोरियोग्राफी करता हूँ गाने करता हूँ जहाँ पर मुझे खुशी होती है कि मेरे गाने पे कंटेस्टेंट्स भी डांस कर रहे हैं मेरे गाने पे स्टार्स डांस कर रहे हैं एंड मेरे गाने पे हिंदुस्तान डांस कर रहे हैं खुशी होती है एंड देन व्हेन यू आर सिटिंग ऑन द जजेस ये सो इट्स अ गुड हेल्दी ब्रेक जहाँ पर यू कम नॉट एवरी बट यू कम आफ्टर अ पॉइंट वेयर पीपल ओके चलो सो इट्स वर्थ इट लाइक इट्स वर्थ डूइंग दैट सो आई डेफिनेटली मिस इट But I'm enjoying what I do, so it's both space. When I'm over here, I'm enjoying this. When I'm at work, I enjoy that space okay, too. Okay, also you know, Kareena साथ में है आपके. Kareena के साथ गाने किए हैं आपने, you know. तो वो कैसा bond आप लोग as a judge एक दूसरे को टक्कर देने वाले हैं या फिर काम किया है पहले? तो I think अच्छा world है. काम किया है. टक्कर नहीं होगा. हमारा जंग नहीं है वो. But I think with Bebo. एक अच्छा हेल्दी वाइब रहा है एक हैप्पी वाइब रहा है उनके साथ शी इज़ अ वेरी हैप्पी सोल एंड मज़ा आएगा उनके साथ जज करते हुए बिकॉज एज आई सेड ईच वन हैज़ हिज ओन ओपिनियन ऑन हाउ दे वुड सी द परफॉर्मेंस यस सो अभी अच्छा वर्ल्ड एक्सप्लोर कर रहा हूँ बिकॉज 450 गाने हो गए सो आई थिंक इसके बाद क्या करूँ इसके बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि आई शुड स्टार्ट टेलिंग स्टोरीज Not for 4-5 minutes, but for couple of hours, which is that is what my journey is hungry to tell a story. So this medium will become very important for me to absorb talent, to figure out my space, and it's also going to be a great way of you know reaching out to the audience. Also जाते-जाते you know you are known for the hook step. तो आपको हमने रफ्तार से तो रैप करवाई लिया. आपका favorite कौन सा hook step है? दस बहाने करके ले गए थैंक यू सो मच थैंक यू